الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني إلى حبك أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے دوستوں اور ساتھیوں سب سے پہلی بات تو یہ بیان آڈیو ریکارڈ کرنے کی اجازت ہے مووی بنانے کی یا تصویر بنانے کی اجازت نہیں جو پرانے ساتھی ہیں الحمدللہ وہ سمجھتے بھی ہیں بات کو جو بعض حضرات نئے تشریف لاتے ہیں تو ان کے لیے عرض ہے کہ مووی بنانے کی یا تصویر بنانے کی اجازت نہیں ہے اس رات کے اندر جمع ہونا اس رات کے اندر بیان کرنا یہ کوئی فرض واجب سنت مستحب کچھ بھی نہیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے ہمیشہ ایک بات ذہن میں رکھنا ہے کہ جو چیز سنت سے ثابت نہیں ہم زور لگا کر بھی اس کو سنت سے ثابت نہیں کر سکتے کتنا بھی زور لگا لیں جو چیز ثابت نہیں وہ ثابت نہیں چونکہ عام طور پر ہمارے ہاں ماحول یہ تھا کہ لوگ باہر تھلوں پر دائیں بائیں نوجوان بیٹھ کر ادھر ادھر کے وقت ضائع کر دیتے تھے بڑے حضرات سے اساتذہ کرام سے مشورہ کر کے ہم نے یہ ترتیب رکھی کہ انہوں نے اجازت دی کہ ٹھیک ہے کچھ دیر بیان کر لیا جائے کہ جس میں اس رات کے حوالے سے کچھ باتیں اور دین کی موٹی موٹی باتیں بیان کر دی جائیں تاکہ وہ ہم سب کے لیے فائدہ مند ہوں اور ہم اس کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں اس وقت جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ کہ ہر مسلمان چاہے جوان ہو یا بوڑھا چاہے مرد ہو یا عورت چاہے وہ دنیا کے کسی بھی شعبے میں کام کر رہا ہے مارکیٹ میں بیٹھا ہے اپنی ملازمت پر ہے اپنی فیکٹری میں ہے پیسہ ہے نہیں ہے سب صرف ایک چیز کی تلاش میں ہے اور اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے انسان بڑی تگدو کرتا ہے لیکن پھر بھی اس کو وہ چیز حاصل نہیں ہوتی وہ چیز جس کی تلاش میں ہم میں سے ہر ساتھی ہے اسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے بندہ اللہ کے در پر آتا ہے ہم اس رات میں رب کے در پر آتے ہیں رمضان المبارک میں اللہ کے سامنے آ کر آہوزاری اشک باری بے قراری رب تعالیٰ کے سامنے آ کر اپنا سر سجدے میں رکھ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی جاتی ہے اور حاصل کیا کرنا ہے حاصل یہ کرنا ہے کہ میری زندگی میں مجھے سکون حاصل ہو جائے دنیا کے اندر کسی بھی کھیت کے اندر اگر کھیتی لگانی ہے بہت سارے لوگوں نے دیکھا ہوگا
कि उसमें जो पहले हमने कोई फसल लगाई होती है उस फसल को खत्म करके जब उसके झाड़ियां वाड़ियां निकाली जाती हैं और दोबारा उसमें हल चलाया जाता है ट्रैक्टर के जरिए और फिर दोबारा उसमें बीज डाला जाता है, लेकिन सबसे पहले उस जमीन की सफाई होती है। उस जमीन की सफाई करने का तरीका यह है कि हाथ में खुरपी ले ले और खुरपी लेकर एक एक चीज को निकालना शुरू कर दे, झाड़ियां निकाली, कांटे निकाले ताकि जमीन साफ हो जाए, लेकिन बड़ा वक्त लगेगा, इसमें वक्त ठीक ठाक लगता है। और एक तरीका क्या है, एक तरीका यह है, आपने देखा होता कि गंदुम कपास जब निकाल ली जाती है इसके बाद उन्होंने गंदुम लगानी है, कोई और फसल लगानी है, तो कपास की बकाया जो लकड़ी होती है वो बाकी रह जाती है, कुछ निकाल ली कुछ बाकी रह गई, तो उस पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी जाती है। चंद लम्हों में वो पूरा का पूरा खेत साफ होता है, जगह जगह राख नजर आती है, वो न सिर्फ जल जाती है बल्कि वो राख भी उस जमीन के लिए फायदामंद होती है। उसके ऊपर हल चला दिया, इसके बाद दूसरी फसल लगा दी गई। ये दुनिया के अंदर हम देखते हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दीन भी ऐसा अता फरमाया, ये मैं यहां से समझाना चाह रहा हूं। दिल हमारे, जमीन अल्लाह ने अता फरमाई कि इस जमीन में खेती करनी है, इस जमीन में खेती क्या करनी है, इस जमीन में अल्लाह की मोहब्बत का बीज डालना है, इस दिल के अंदर अच्छे अखलाक पैदा हो जाए, तवाजो आ जाए, शुक्र आ जाए, अल्लाह तबारक व ताला की जो नाफरमानियां हैं, तकब्बुर है, बोझ है, हसद है, तकब्बुर है, रिया है, नामो नमूद है, वो दिल से निकल जाए और दिल में अल्लाह तबारक व ताला की मोहब्बत आ जाए। एक तरीका ये, एक एक चीज को पकड़ के निकालो, तकब्बुर को निकाला, फिर इसके बाद रिया को निकाला, फिर हमने गीबत को निकाला, फिर हमने दूसरी चीजों को निकाला, एक एक निकालने में वक्त लगेगा। और एक तरीका यह है, दिल में अपने अल्लाह की मोहब्बत पैदा कर दो, वो मोहब्बत का पेट्रोल जब दिल में आएगा ये जितने चीजें हैं सबको यकलक खत्म करके राख बना दे। यह है मोहब्बत। अब यह मोहब्बत काम क्या करती है, यह हासिल कैसे होगी, दुनिया के अंदर सारा चक्कर इसी मोहब्बत के पीछे है। घर में खवातीन, मां अपने बच्चे पर अपनी मोहब्बत की वजह से अपनी जान निछावर करती है, वो उसके लिए हजारों तकलीफें उठाएगी, परेशानियां उठाएगी, मसाइब झीलेगी, वो रात को गीले बिस्तर पर खुद सो जाएगी, सूखे बिस्तर पर अपने बच्चे को लिटाएगी, बच्चा बीमार होगा इसकी सारी रात की नींद खत्म हो जाएगी, बच्चे को कोई मसला हो गया वो सारा मसला ऐसा जैसे मां को हुआ, मां को जागना पड़ता है, ये सारे काम मां क्यों करती है, इसलिए मां के दिल में अल्लाह ने ममता का जज्बा रखा, मोहब्बत वो इसको मजबूर करती है, ये सारी तकलीफें उठाना उसके लिए आसान हो जाता है। बाप वो तकलीफें बर्दाश्त नहीं कर सकता, लेकिन मां के दिल में अल्लाह ने जो जज्बा रखा है वो जज्बा, वो मोहब्बत वो उसके लिए आसान कर देती है कि हजार हाथ तकलीफें भी उठा ले लेकिन अपने बच्चे पर तकलीफ नहीं आने देती। बाप का काम बाहर का है, ये बाहर निकलता है, रोजाना जाता है, सुबह से शाम तक, शाम से सुबह तक, बाज की ड्यूटी रात की, बाज की ड्यूटी दिन की, ये जाता है, अपने घर को छोड़ता है, बीवी बच्चों को छोड़ता है, बसा औकात शहर छोड़कर जाता है, दूसरे शहर में कारोबार के लिए जाता है, किस लिए जाता है, ये सुबह से शाम एक कर देता है, ना गर्मी देखता है ना देता है, अपना खून पसीना एक कर देता है, महीने के बाद जो इसको तनख्वाह मिलने वाली है, जो चंद हजार मिलने वाले, इससे इसको मोहब्बत है, इस मोहब्बत की वजह से ये सारी तकलीफें उठा लेता है। घर छोड़ना आसान, बीवी बच्चे छोड़ना आसान, शहर छोड़ना आसान, मुल्क छोड़ना आसान, क्यों, उसको उस पैसे से मोहब्बत होती है, इस पैसे के जरिए काम कर लेगा, यह वो मोहब्बत है जो बंदे से कड़वी कड़वी काम, कड़वे कड़वे काम और तकलीफें और परेशानियां आसानी से सारे काम उससे करवा देते हैं। यह मोहब्बत इंसान की दुनिया भी बना देती है और अगर दिल में मौला की मोहब्बत आ जाए तो आखिरत भी बना देती है। अब यह मोहब्बत हमारे दिलों में क्यों नहीं आती, इसलिए नहीं आती, बच्चा बड़ा होता है, ताया को देखा, चच्चा को देखा, मामू को देखा, अब्बा को देखा, भाइयों को देखा, जहां दाएं बाएं देखता है हर एक पैसा कमाने की मशीन बना हुआ है, हर एक इसको कहता है बेटा पैसा कमाएगा तो काम बनेगा, तेरा कैरियर, तेरा मुस्तकबिल तब बनेगा, हाथ में पैसा होगा, नौकरी होगी, मुलाजमत होगी, सीट होगी, तब काम बनेगा। जिसको देखता है वो पैसे के चक्कर में, जिसको देखता है वो बैंकों बैलेंस और कारो कोठी और बंगले के चक्कर में, ये भी उसी चक्कर में लग जाता है, लग तो गया, सब कुछ मिल गया, पैसा भी आ गया, पालो दौलत भी आ गया, बैंकों बैलेंस भी आ गया,
गया, कारो कोठी भी आ गई, बंगला भी आ गया, लेकिन नहीं मिला, सुकून नहीं मिला। जिंदगी के अंदर बेचैनी फिर भी रह गई, जिंदगी के अंदर बेसुकूनी फिर भी रह गई। अब क्या करें, अब क्या करें, अब इसको खत्म कैसे करें? अब इसके लिए उसने गुनाहों का रास्ता इख्तियार किया। समझा, मैं गंदी फिल्में देखूंगा शायद तबीयत में सुकून आ जाए, गंदी फिल्में देखना शुरू कर दी, शराब के डोज लेना शुरू कर दिए, वो शराबें पीना शुरू कर दी। अब ये सारे काम भी करके देख लिए फिर भी सुकून नहीं आया, डॉक्टरों के पास गए, ये मैं मुख्तसर नर्ज कर रहा हूं, डॉक्टरों के पास गए, डॉक्टर ने कहा डिप्रेशन का मरीज बन गया है, इसको सुकून कैसे दे? कहा जी गोलियां दो इसको। सबसे पहले तो कहा गोली दो, गोली ऐसी दो ये रात भर सोता रहे, इसका दिमाग सोता रहे, सुकून मेरे, और जब जाग आ जाए तो फिर क्या करो? कहा टीवी के सामने बिठाओ, इसको फनी वीडियो दिखाओ, इसको मजाइया वीडियो दिखाओ, इससे इसका दिल ठीक हो जाएगा। डॉक्टर से गोली भी लेकर आ गए, फनी वीडियो भी देख ली, मजाइया वीडियो भी देख ली, सब कुछ कर लिया, नहीं मिला सुकून, नहीं मिला, टेंशन खत्म नहीं हुई, डिप्रेशन खत्म नहीं हुई, और बेसकूनी और बढ़ती चली गई, बेसकूनी और चली गई। जिसको दवा समझा था वो दवा नहीं थी, लेकिन ये इसी के अंदर चलता रहा। यहां तक कि एक वो वक्त आया जब इसने देखा मैंने सब कुछ कर लिया, दुनिया की हर चीज ले ली, लेकिन मुझे सुकून नहीं मिला। तो इस सुकून के लिए अब उसने आखिर कदम ये उठाया कि खुदकुशी की तरफ कदम उठा दिया। आज दुनिया में खुदकुशी बढ़ती चली जा रही है, क्यों? इसलिए कहा जो मुझे सुकून नहीं मिला, घर में मां बाप में सुकून नहीं मिला, बीवी बच्चों में सुकून नहीं मिला, नौकरी में सुकून नहीं मिला, पैसे में सुकून नहीं मिला। इस सुकून के हुसूल के लिए वो अपनी जिंदगी दांव पर लगा देता है कि मर जाऊंगा शायद चैन आ जाएगा, लेकिन अब तो घबरा के कहते हैं मर जाएंगे हम, मर के भी चैन न पाया तो कहां जाएंगे हम, मर के भी चैन ना पाया तो कहां जाएंगे हम, मर जाएगा इसके बाद चैन कहां से मिलना है, इसके बाद तो कब्र की जिंदगी है। क्या कब्र में इन तमाम कामों से सुकून मिल जाना है? ये दुनिया सारी ने हमें घुमाकर रख दिया, इस दुनिया ने इसके पीछे लगा दिया और हम उसी चक्कर में रहे, शायद मिल जाए, शायद मिल जाए, नहीं मिला। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए आसान कर दिया, जो बंदा अल्लाह को पाने के लिए पर आता है, जैसे आज आए, ये हमारा कमाल नहीं, ना मेरा कमाल है, ना आपका कमाल है, ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह का फजल है, अल्लाह ने मस्जिद में जमा कर दिया। अब हम जब रब की तरफ आए तो फिर हम देखते हैं, ओहो दीन पर चलने में ये भी छोड़ना पड़ेगा, ये भी छोड़ना पड़ेगा, ये भी छोड़ना पड़ेगा, हमें तो ये काम छोड़ने पड़ेंगे, तब जाकर अल्लाह के प्यारे बन जाएंगे। फिर भी चेटना शुरू कर देते, ये मैं अर्ज करना चाहता हूं, आप बात में अल्लाह बताला वो कुछ अता फरमाने वाले हैं कि आपको वो छोड़ना नहीं पड़ेगा। अल्लाह मोहब्बत की वो लज्जत अता फरमा कि बगैर छोड़े अल्लाह सब चीजें छुड़वाना शुरू कर देंगे, छूटना शुरू हो जाएंगी। वो कैसे होगी? अल्लामा रूमी रामोल्ला ने बड़ी प्यारी मिसाल दी, कहीं बादशाहों के यहां, किसी मुल्क के यहां ये रिवाज था, हर साल बादशाह बदला जाता था, हर साल नया बादशाह आता था। एक साल उन्होंने कहा कि आज आखिरी तारीख हो गई, कल को हमने बादशाह का चुनाव करना है। कुछ खास वजीर थे जो मशवरा करते कि किसको बादशाह रखना है। कहा कि फला जो सदर दरवाजा है, जो सबसे पहले सुबह के वक्त वहां से कोई बंदा आएगा, वो हमारा सदर होगा, बस वो हमारा बादशाह होगा, हम उसको बादशाह बना लेंगे। ये उनके यही तरीका था। सुबह सवेरे वो गुजरा वहां जाके खड़े हो गए, देखे कौन आता है। सबसे पहले जो उस दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ वो फकीर भीख मांगने वाला था। तो सुबह सुबह उठकर अपने काम से निकला, चलो आज मांग के आए। और फकीर भी ऐसा 10 पुश्तों से फकीर था, 10 पूछते जिसकी फकीर, सारे फकीर, अब्बा और दादा, परदादा, अलग कर दादा, सारे फकीर चले आ रहे हैं मांगने वाले। ये इसने तो ये मांगने के अंदर महारत ये तो हासिल कर ली। ये आया, इन वजीरों ने पकड़ा और कहा जी हमारा तो मुआहदा है, हमारा तो ये कानून है, हमारा तो ये जाब्ता है, इसके मुताबिक इसको बादशाह बनाना। वो परेशान कि मेरे साथ क्या हो गया, उठाकर ले गए महल में जाकर उसको बिठाया, उसको नहलवाया, नहलवाने के बाद शाही लिबास पहनाया और शाही लिबास पहनाकर तख्ते शाही पर जाकर बिठा दिया। तो बैठ गया, अब परेशान हाल है, इसके मुताबिक अपनी जिंदगी को जरा इसके बराबर कीजिएगा। मैं बात जो समझाना चाह रहा हूं वो समझ आ गई तो काम बन जाएगा इंशाल्लाह। वो आकर बैठ गया, बैठकर अब लोग आना शुरू हो गए कि हमारा ये मसला, हमारा ये मसला, ये वहां बैठकर फैसले करना भी शुरू कर दिए। और फैसले ऐसे किए जैसे बादशाह करता है। 10 पुश्तों से फकीर है, नहीं सीखी बादशाही कि बादशाह को फैसले कैसे करने हैं। LLB किया जाता है आजकल तो, ना जाने क्या कुछ किया जाता है, फला फला काम करने के बाद फिर जाकर वकालत, फिर उसके बाद जज बनेगा और पता नहीं क्या करेगा, बड़ा कुछ करना। ये जाके बैठा और हाथों हाथ शाम काम शुरू हो गया। अब जब दिन का कुछ वक्त गुजर गया और बादशाह का दरबार खत्म होने लगा, तो उस वक्त दस्तूर था कि जब बादशाह उठता तो एक वजीर दाएं तरफ से आता, दाएं बगल में हाथ डालता, दूसरा बाएं तरफ से आता, बाएं बगल में हाथ डालता और बादशाह को खड़ा करके लेकर चलते। यह बादशाह का इकराम होता था।
तो जब ये उठने लगा तो वजीर को इशारा किया कि आओ, दूसरे को भी इशारा किया, वो दोनों आए, उठाकर खड़ा किया और लेकर चल दिए। तो एक वजीर ने डरते डरते अर्ज किया कि जान की अमान हो तो कुछ अर्ज करूं। काका हां अर्ज करो। काका समझ में नहीं आया, आपका हमने डेटा वेटा सब देखा, पता चला कि आप तो फकीर हो और पीछे 10 पुश्तों से फकीर हो, लेकिन यह समझ में नहीं आया कि जब बैठे आपके आप बादशाहत के ताज तख्त ताज पर आकर बैठे हैं, तख्त ताज पर आकर बैठे, फैसले करना शुरू कर दिए और बादशाही आदाब के मुताबिक काम करना शुरू कर दिए, यह किसने सिखलाया, यह किसने सिखलाया? तो उस फकीर ने अजीब जवाब दिया, उसने कहा जो अल्लाह मुझे फकीरी से उठाकर बादशाह बना सकता है वो मुझे आदाब शाही भी सिखा सकता है। अल्लाह मरहूमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, ऐ इंसान जब तू रब के दर पर सच्ची नीयत से आ जाए, जब अल्लाह तुझे अपना वली बनाना चाहेंगे तो अल्लाह तुझे आदाब विलायत भी सिखा देंगे, तुझे कहीं जरूरत नहीं है, तू आ तो सही एक बार तो अरब के दर पर अपना सर झुकाकर तो देख। अल्लाह के दर पर जो बंदा सच्ची नीयत से आकर सर झुकाकर अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर पक्की तौबा करता है, अल्लाह इसको जाया नहीं जाने देते, रायगा नहीं जाने देते। जब अल्लाह किसी को वली बनाने पर आते हैं तो फिर अल्लाह आदाब विलायत और अल्लाह ताला सब कुछ उसको सिखा देते, वो रब के दर पर ऐसा चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला का सच्चा दोस्त बन जाता है। हमारे सिर्फ आने में देर है, अब शैतान को पता है कि ये जब आएगा तो रास्ते से हटाना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए पहले ही भड़का देता है, ओहो ये तो छोड़ना पड़ेगा, ये तो तुम्हें शादी भी सुन्नत के मुताबिक करनी पड़ेगी, गमी भी सुन्नत के मुताबिक करनी पड़ेगी, ये मोबाइल की दोस्तियां भी छोड़नी पड़ेंगी, ये फिल्में भी छोड़नी पड़ेंगी, ये गाने भी छोड़ना पड़ेंगे। लेकिन जिसके दिल में मौला आ जाए उसके लिए सब कुछ करना आसान, क्योंकि मोहब्बत अज मोहब्बत तल हहा शीरी मोशबत, मोहब्बत कड़वी चीजों को मीठा कर देती है, वो मोहब्बत जो मां के लिए बच्चे के लिए तमाम परेशानियां मसायब तकलीफें सहना आसान कर देती है, वो बाप जो कमाने के लिए निकलता है सब चीजें उसके लिए आसान हो जाती है, इस तरह वो बंदा जो रब के दर पर निकलता है बजाहिर उसको जो कांटे नजर आ रहे होते हैं अल्लाह इन्हीं को उसके लिए फूल बना देते हैं। लेकिन आना शर्त है, यह रात उसी के लिए हम रब के दर पर आए हैं, जब अल्लाह के दर पर आकर मांगेंगे अल्लाह जरूर अता फरमाएंगे। चार चीजें हैं हमारी जिंदगी का खुलासा, चार चीजें जिसको वो मिल गया काम बन गया। क्या? नंबर नंबर एक, अल्लाह तबारक व तआला राजी हो जाए। नंबर दो, जन्नत मिल जाए। नंबर तीन, अल्लाह की नाराजगी से बच जाए। नंबर चार, जहन्नुम से बच जाए। दो चीजें मांगी जाती है, दो चीजों से पना मांगी जाती है। जिस बंदे को अल्लाह की रजा मिल गई, जन्नत मिल गई और जहन्नुम से बच गया, अल्लाह की नाराजगी से बच गया, वो कामयाब हो गया। ये हमारा मानना है, सबका मानना है। जिस तरह खाना पीना, जागना सोना, उठना बैठना, ये सारे हमारे इख्तियार में, ऐसे ही अल्लाह को राजी करना भी हमारे इख्तियार में है। कोई मुश्किल नहीं है, राजी करना आसान है। मां भी इतनी जल्दी राजी नहीं होती जितनी जल्दी बंदे से अल्लाह राजी हो जाते हैं, अल्लाह राजी हो जाते हैं। लेकिन कुछ हमें भी तो दिखाना होगा अपने रब के सामने आकर, कुछ तो दिखाए, कुछ तो दिखाए ताकि पता चले इसके दिल में अपने मौला की मोहब्बत है। बंदे के दिल में जब ये एहसास पैदा हो जाएगा अल्लाह ताला जरूर अपना बनाना शुरू फरमा देंगे। एक फरमाबरदार नौजवान बेटा, उससे सबक सीखना चाहिए। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे ऐसे नौजवान मौजूद हैं, ऐसे फरमाबरदार मौजूद हैं जो अपने वालिद का सामना नहीं कर सकते, अपनी वालिद की आंख से आंख नहीं मिला सकते। वालिद नाराज हो जाए तो वालिद के सामने बात करते हुए डरते हैं, खौफ होता है कि अब्बा से बात कैसे करें, अब्बा मानेंगे नहीं, तो वो फिर किसके पास जाता है? मां के पास जाता है कि अब्बा आजकल मुझसे नाराज है, तुम जाकर मेरी सिफारिश कर दो, आप जाकर सिफारिश कर दो, अब्बा मुझसे खुश हो जाए। मां की जाकर वो मिन्नतें करता है, मां तो पहले उसको भगाती कि जा खुद ही राजी कर अपने अब्बा को, जब देखती है कि नहीं बन रहा काम तो फिर वो खुद जाती है इसके वालिद के पास कि बेटा बड़ी मिन्नतें कर रहा है, वो आपको खुश करना चाहता है, वो आपको राजी करना चाहता है, वो आपके पास आना चाहता है, लेकिन आपका सामना नहीं कर सकता कि उससे बाप की नाफरमानी हो गई है, उससे बाप की नाफरमानी हो गई, इसलिए सामना नहीं कर सकता। मेरे पीर मुर्शिद आरिफ बिल्ला मुजद्दद ज़माना हजरत अकदस हजरत मौलाना शाह हकीम मोहम्मद अख्तर साहब नव्वर अल्लाह बरकतहू ये मिसाल देकर फरमाया करते थे, एक बेटे से बाप की नाफरमानी हो जाए तो बेटा बाप का सामना नहीं कर सकता। हमसे कितनी अल्लाह की नाफरमानियां हो रही हैं, किस मुंह से कल कयामत में अल्लाह का सामना करेंगे? कभी ये सोचा है? वो अल्लाह तबारक व ताला की तो नवाजिशें, रहमतें, मेहरबानियां, करम नवाजियां इंतहा की, कि रब ताला ने कुरान करीम में फरमाया वल आदियाति ज़बहा फलमूरियाति क़दहा फलमुगीराति सुबहा फअसरन बिही नक़अ फवसतन बिही जमअ। अल्लाह ने ये कुरान करीम में सूरतुल आदियात के अंदर
पांच आयात में घोड़ों की कस्में खाई हैं, घोड़ों के टाप मारने की कस्में खाई हैं। ये घोड़े कौन से हैं? ये मुजाहिदीन के घोड़े हैं जिनको वो लेकर मैदान जंग में निकलते हैं, सामने दुश्मन से लड़ना पड़ता है। इस घोड़े को पता है सामने से दुश्मन की तरफ से तीर भी आएगा, नीजा भी आएगा, तलवार भी आएगी, लेकिन घोड़ा अपने इतना फरमाबरदार है, इतना फरमाबरदार है कि मालिक इसको चारा डालता है। ये मुजाहिद का इतना फरमाबरदार कि ये मुजाहिद एड़ लगाता है, ये मैदान जंग में आगे की तरफ भागता है, पीछे नहीं आता। सामने से तलवार भी आकर इसके सीने पर लग सकती है, तीर भी लग सकता है, और आकर गर्दन भी कट जाती है, टांगे भी कट जाती है, लेकिन वो पीछे हटना गवारा नहीं करता। वो अपने मालिक का इतना फरमाबरदार। अल्लाह यहां मुझे और आपको झंझोड़ रहे हैं कि ये इंसान इस बात इस घोड़े का मालिक है, इसका पैदा करने वाला नहीं है, सिर्फ मालिक है और चंद दिन के लिए मालिक है। इसने इसको चारा दिया, जिसका उसने खुलासा ये निकाला कि ये घोड़ा अपने मालिक का फरमा बरदार हो गया कि ये मुझे चारा देता है, ये मेरा ख्याल रखता है। जब लगाता है वो आता है, उसको पता है तकलीफें आएंगी, परेशानी आएंगी, फिर भी पीछे नहीं आता। ऐ इंसान, तेरा पैदा करने वाला मैं, तेरा मालिक मैं, तुझे रिस्क देने वाला मैं, तेरे ऊपर मेरी हजारहा नेमतें, मैं कहता हूं मेरी तरफ आ। इमदल इंसान ले रब्बी ही, ऐ इंसान तू अपने रब का इतना ना शुक्रा क्यों है कि तू अपने रब की तरफ आने की बजाय रब को छोड़कर शैतान के रास्ते पर चल देता है। यह अल्लाह समझाना चाह रहे हैं कि एक घोड़ा मालिक का इतना फरमाबरदार, एक इंसान को अपने रब का फरमाबरदार कितना होना चाहिए। लेकिन आए तो सही, आए तो सही, आज हम आए हैं, लेकिन ये ना समझे एक रात में काम बन जाएगा। ना, यहां थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, रोज आना पड़ेगा, रोज रब के दर पर आना पड़ेगा। आते रहेंगे, काम बनता रहेगा, काम बनता रहेगा। ऐसा नहीं है कि हम समझे एक रात में काम बन जाएगा, इसलिए हम सब ने यहां से अहद करके उठना है कि इंशाल्लाह जिस तरह आज हमने अपने कामों को छोड़ा, रब के दर पर आए, रोजाना पांचों वक्त जमात मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आया करेंगे इंशाल्लाह। आते रहेंगे, काम बनता रहेगा। अगर तुम ऐसे आते जाते रहोगे, मोहब्बत का फल अपनी पाते रहोगे। ऐसा आना जाना लगा रहा रब के दर पर तो जरूर आता होगा, लेकिन कोई अल्लाह के सामने आए, जब आता है रब ताला की तरफ से फिर इनायात ही इनायात होती है। हदीस शरीफ का मफहूम है, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बंदा रब के दर पर आया, अल्लाह की नाफरमानियां इतनी की कि दुनिया के अंदर उसने इतनी नाफरमानियां कर ली, जमीन से आसमान तक गुनाह लेकर आया। क्या उसने यूट्यूब की गंदगी, क्या उसने अल्लाह की नाफरमानियां सब कर ली, इतनी लेकर आया। लेकिन एक दिन दिल में आ गया, मैं अपने रब के सामने जाकर रुक तौबा करूं, मैं अपने रब से जाकर माफी मांगू। मैं वो माफी मांगने के लिए आया, रब ताला की तरफ से उसको दुत्कारा नहीं किया, भगाया नहीं गया। अल्लाह फरमाते, बंदा मेरे पास इस हाल में आता है कि वो जमीन से लेकर आसमान तक गुनाह लेकर आता है, जब वो आकर तौबा करता है, मैं इससे बढ़कर उसकी तरफ मगफिरत लेकर आता हूं। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं। राह दिखाएं किसे, कोई राहरो मंजिल ही नहीं। रब ताला तो है माइल, लेकिन कोई आए तो सही। कोई काबिल हो तो हम शाने कहीं देते हैं, कोई काबिल हो तो हम शाने कहीं देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। आए तो सही ढूंढने वाला, रब के दर पर जो आ जाएगा अल्लाह जरूर उसको अता फरमा देंगे। इसलिए पहला काम यह कि आज हम रब के दर पर आए, सच्ची तौबा का हासिल यह कि सच्ची तौबा के बाद जिंदगी बदल जाए, जिंदगी बदल जाए। आज हम तौबा करेंगे तो इसके बाद जिंदगी बदलनी चाहिए कि हम पांचों वक्त रब के दर पर इंशाल्लाह हाजिर होकर पांचों नमाजें बाजमात मस्जिद में अदा करेंगे इंशाल्लाह। और अगर किसी दिन रह गई तो सोने से पहले अपनी पांच नमाजें जरूर पूरी करेंगे इंशाल्लाह। पांच नमाजें पूरी करके सोना है, ये अपना अहद कर ले कि मेरी जिंदगी का हासिल 24 घंटे में पांच नमाजों के लिए कितना वक्त लगेगा। अब अंदाजा लगा, एक घंटा में ज्यादा ज्यादा बता रहा हूं, सवा घंटा लगा लो। 24 घंटों में से एक और सवा घंटा अपने रब को नहीं दे सकते हम? क्या हमारी यही जिंदगी है? इसीलिए दुनिया के अंदर आए। रब ताला की तो इनायात ऐसी है, जब उनकी मोहब्बत दिल में आती है तो काम बनता चला जाता है। फिर डिप्रेशन की गोली से निजात, वैलियम 5 नहीं खानी पड़ेगी, वैलियम 10 नहीं खानी पड़ेगी, कोई नींद की गोली नहीं लेनी पड़ेगी। जब रब के दर पर आएगा, ये टेंशन, ये डिप्रेशन, ये सब कुछ भाग जाएंगी, ये सब कुछ चले जाएंगी। अल्लाह तबारक व ताला की जात सुकून का वो खजाना अता फरमाएगा जिसका अल्लाह ने वादा किया, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब। तवज्जो से सुनो, गफलत की रुई कानों से निकालकर सुनो कि अल्लाह की याद ही से दिलों को इत्मीनान और चैन मिलता है। रब की जब याद आना शुरू होगी तो नींद भी खुद ब खुद आ जाएगी,
कितनी तस्कीन वाबस्ता है तेरे नाम के साथ, कितनी तस्कीन वाबस्ता है तेरे नाम के साथ, नींद कांटों पे भी आ जाती है आराम के साथ। या फिर जब अल्लाह का प्यारा बनता है फिर उसके लिए कालीन नहीं चाहिए, उसके लिए बेड नहीं चाहिए, एसी वाला कमरा नहीं चाहिए, वो रब ताला फिर उसको चटाई के ऊपर भी ऐसी नींद आता फरमा देते कि बादशाहों को वो नींद नहीं मिली होती, क्योंकि सुकून का खजाना उसने देना है। आज हम इन चक्करों के अंदर पड़ गए। ये मैंने सारी आपको एक शुरू से लेकर आखिर तक कहानी सुना दी कि हम सुबह से शाम और शाम से सुबह और जवानी से बुढ़ापा किसके लिए कर देते हैं और उसके बाद हाथ में कुछ मिलता नहीं और फिर दुनिया से तने तनहा रुखसत हो जाते हैं। इसलिए मौका है अपने रब को पाने का, अल्लाह तबारक व ताला की तरफ आने का। फिक्र दुनिया करके देखा, फिक्र उकबा करके देख, फिक्र दुनिया करके देखा, फिक्र उकबा करके देख, अब छोड़कर जिक्र सारे, जिक्र मौला करके देख। कौन किसके काम आया, कौन किसका हुआ, कौन किसके काम आया, कौन किसका हुआ, सबको अपना करके देखा, मौला को अपना करके देख, सबको अपना करके देखा, मौला को अपना करके देख। ख्वाहिशों के पीछे न पड़, अब जरा कुछ सोच ले, ख्वाहिशों के पीछे न पड़, अब जरा सोच ले। नफ्स को राजी करके देखा, रब को राजी करके देख, नफ्स को राजी करके देखा, रब को राजी करके देख। इश्क फानी करके देखा, लड़कियों के ऊपर मर गया, उनकी गालों पर मर गया। दुनिया के अंदर जो सबसे पहली खूबसूरत लड़की दुनिया ने जिसको इनाम दिया, जब वो मर गई उसकी कब्र जाकर खोलो, कहां है वो हसीन बाल, कहां है वो हसीन गाल, कहां है वो उसकी सूरत जिसके ऊपर इंसान मरा करता था। कई बार हमने ये देखा जिनका मुशय्यन बदन था, मुबय्यज कफन था। कई बार हमने ये देखा जिनका मुशय्यन बदन था, मुबय्यज कफन था। जो कब्रे कोहन उनकी उखड़ी तो देखा, ना उज़्वे बदन था ना तारे कफन था। वो लोग जो दुनिया में अपने कपड़े के ऊपर दाग लगने देते थे, सफेद और उजले हुए कपड़े और खूबसूरत डिजाइन वाले कपड़े पहना करते थे, लेकिन जब वो मर गए हमने देखा कि उनकी कब्र एक दिन उखड़ी तो अंदर से ना तो कफन का कोई तार नजर आया, ना जिस्म का कोई उज्व नजर आया, कहां गया वो? तो इश्क फानी करके देखा, इश्क बाकी करके देख, इश्क फानी करके देखा, इश्क बाकी करके देख। छोड़कर अब जिक्र सारे, जिक्र मौला करके देख। दुनिया के साथ इश्क लड़ाकर कुछ ना मिला, जरा मौला की मोहब्बत अपने दिल में लाकर देखो कि रब ताला क्या कुछ अता फरमा देते हैं। और हम में से हर साथी लेता है, माह रमजानुल मुबारक आता है, बंदा रब के दर पर आ जाता है, पांचे नमाजें भी पढ़ता है, तरावी भी पढ़ता है, रब का कुरान भी सुनता है, सुबह को उठकर तौफीक होती है, तहज्जुद भी पढ़ लेता है, रोजा भी रखता है, सुबह से लेकर शाम तक ये रोजे से रहता है। ये जब कदम बढ़ाया अल्लाह तबारक व ताला, उसी रमजान के अंदर, हर रमजान में हम में से हर साथी ने देखा, अल्लाह हर रमजान में जब हम ये काम शुरू करते हैं हमारे रिज्क में इजाफा फरमा देते हैं। हर इंसान कहता है, हर रोजेदार कहता है कि अल्लाह जो रमजान में खिलाता है किसी और महीने में नहीं खिलाता। क्या हुआ? बंदा भी वही, दुनिया भी वही, चीजें भी वही, फिर क्या वजह है? वजह यह है कि जब बंदे ने कदम बढ़ाया अल्लाह ने रिज्क की फरवानी शुरू कर दी। हराम से रिज्क नहीं आएगा, गलत रस्तों से रिज्क नहीं आएगा। आज का नौजवान, बात याद आ गई मुझे, वो अर्ज करना चाहता हूं, बहुत सारे नौजवान इस वक्त ऑनलाइन कारोबार करने पर काम कर रहे हैं, और कारोबार भी कुछ नहीं है, कारोबार भी कुछ नहीं, ट्रेडिंग हो रही है, कोई काम नहीं है, बैठे कंप्यूटर पे बैठे दो घंटे के लिए, क्या हुआ? वो जी आपको एक बंदा बताएगा, अभी ये चीज की कीमत ऊपर जाएगी आपने बेच देनी है, और जब नीचे आएगी आपने खरीद लेनी है। वो चीज दुनिया में है कहां? वो सोना कहां है? वो फला चीज कहां है जो आप खरीद रहे हैं? कोई वजूद नहीं है दुनिया के अंदर इस चीज का, सिवाय पैसे का अदला बदला हो रहा है। पैसा दिया पैसा आया, पैसा दिया पैसा आया, पैसे पर पैसे का मिलना सूद और हराम है। हम समझते हैं हमारी नौजवान नस्ल, वो मैंने शुरू में जो किस्सा बनाया ना कि सबको पैसा देख करके, तो मेरे पास भी पैसा है पैसा है पैसा है। आज का नौजवान चाहता है मैं रातों रात करोड़पति बन जाऊं। अभी मैंने हजार की बात नहीं की, करोड़पति की बात की, करोड़पति बन जाऊं, इसलिए वो इन चक्करों में पड़ा हुआ है। और हमारी नौजवान नस्ल को बिल्कुल बर्बाद करके रख दिया, ये किसी काम के नहीं रहे। घर में अम्मा कहे बेटा बाहर से सब्जी ला दे, नहीं नहीं मेरे पास टाइम नहीं है, सब्जी नहीं ला सकता, ये सब्जी क्या लाएगा, ये तो दो कदम उठकर कोई काम करने के लिए तैयार नहीं। इसी नौजवान की शादी हो जाती है, और शादी के बाद फिर घर में जो हंगामा होता है वो सबके सामने है। बीवी कहती है ये काम कर लो ये काम कर लो, पहले तो कह रहा था मैं आसमान से तेल लिए तारे तोड़कर ले आऊंगा, अब जाकर वहां से डबल रोटी भी नहीं लाके देता, तारे तोड़ के ले आएगा। ऐसे तारे तोड़ने वाले मेरे पास लाओ, मैं बताऊंगा कितने तारे तोड़ने हैं और कहां कहां से तोड़ना है। अजीब अजीब जहन बना हुआ है। बस इसी चक्कर में वो ये दो तीन नौजवान दूसरों को देखते हैं, वो भी इसी चक्कर में बढ़ गए। बाहर कई मर्तबा ऐसा हुआ, नौजवानों से मुलाकात हो गई, साथियों को कहा कि चलो आओ जी नमाज पढ़ने के लिए, कहीं नमाज के लिए नहीं जा सकता, क्या बात है? वो नापाक हूं मैं, नापाक है भाई तू,
तो अल्लाह के बंदे पाक हो जाना, नापाक क्यों है तू? एक आदमी नहर के पास गया, नापाक था, गुसल फर्ज था, बाहर खड़ा सोच रहा है, तो नहर ने कहा मेरे अंदर आना। कहा अंदर कैसे आऊं, मैं नापाक हूं। कहा नापाक है तो अंदर तो हा। कहा मैं अंदर आऊंगा तू भी नापाक हो जाएगी। अरे शैतान क्या क्या सिखाता है, ये मैं वो बातें कर रहा हूं जो चल रही है कि तू भी नापाक हो जाएगी। और नहर ने कहा तू जरा अंदर आकर तो देख, मैं ऐसी पाक हूं, तेरे जैसे हजारों मेरे अंदर आ जाए सबको पाक करके बाहर निकाल दूंगी। जरा रब की रहमत में आकर तो देख, नापाक है जरा पाक होकर रब की तरफ आकर तो देख। अल्लाह ऐसे पाक है जो रब से जुड़ता है अल्लाह उसको पाकीजा बना देते हैं, और ऐसा पाकीजा बनाते हैं, ऐसा अपना दोस्त बनाते हैं कि जो उसके करीब आकर बैठता है अल्लाह उसको भी पाक कर देते हैं। अब का क्या कहा, वो जी नापाक हूं इसलिए नहीं आ सकता। वो थोड़ी देर बाद वहीं दोस्त आ गया, कहा वे भाई किधर घूम रहा है? वो फलां जगह फंक्शन है, वहां जाना है, जो याद नहीं? को वो भूल गया। कभी चल ना, कब बस पांच मिनट में आया, बस गया, भागा गया और घर जाकर गुसल किया, गुसल करके बन ठंड के बाहर निकला है। अब कैसे तैयार हो गया, अब कैसे पाक हो गया? पाक हो गया दुनिया के लिए, पाक हो गया वो अपने वहां जाने के लिए, पाक हो गया रब के दर पर आने के लिए, पाक नहीं हुआ ये रब के दर पर आने के लिए पाक नहीं हुआ। ये नापाक क्यों है? इसलिए कि नजर की हिफाजत नहीं है। ये नापाक क्यों है? इसलिए कि लड़कियों से गंदे ताल्लुकात है, इसलिए नापाक है। क्या करूं मैं, क्या अर्ज करूं? दिल रोता है, क्या करें? वो उम्मत जिसके लिए जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रोकर चले गए, आज यूट्यूब पर ब्लॉगर बड़े बड़े ब्लॉगर बैठे, हमारा नौजवान भी चक्कर करता मैं भी ब्लॉगर बनूं। क्या है उसके अंदर? ये लड़की अपनी जाती जिंदगी दिखा रही है, ये लड़का ये बड़ा ऊंचा पहुंचा हुआ माल कमाया जा रहा है, हर एक ब्लॉग बनाकर माल कमा रहा है। ये देखो, ये सुबह ऐसे उठते हैं, ऐसे खाते हैं, ऐसे पीते हैं, ऐसे बैतुल खला जाते हैं, और क्या करना है, ये दिखाया जा रहा है। और हमारी नौजवान नस्ल उसके पीछे लाइक करते जाओ और देखते चले जाओ, सुबह से शाम तक इनको देखकर क्या करना है? कभी दिल में यह आया इनको देखकर क्या सीखना है? अपने महबूब की जिंदगी का तो मुताला कर लेता। कभी सरकार की सीरत भी पढ़ी, इतना मौका भी मिला, दूसरों की जिंदगी टटोल कर हमारी जिंदगी ठीक नहीं होनी, हमारी जिंदगी बननी है तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़कर बननी है, उनके अखलाक लाकर बननी है, उनके तौर अतवार उनकी सीरत और सूरत को जब अपने अंदर अपनाएंगे फिर देखें रब ताला कहां से कहां तक पहुंचा देते। हमें इन चक्करों के अंदर डाल दिया। जो भी थोड़ा सा मशहूर क्या होता है वो तो समझता है ना जाने मैं कहां पहुंच गया, इसी चक्कर में उनकी दुनिया कहां जाती है। आपने कभी गौर किया ये बंदे मर जाते हैं तो फिर क्या बनता है इनके साथ? ये जब जाते कोई इनको याद करने वाला होता है, कोई इनको देखने वाला होता है, किन चक्करों में पड़ गए? बस हम तो इस सोशल मीडिया के कैदी और गुलाम बनकर रह गए, मां बाप ने भी हाथ में दे दिया, चलो अब सुबह हो शाम हो जो हो इसके हाथ में मोबाइल के अलावा कुछ नहीं। शादियां हो जाए कोई पता नहीं कि औलाद को कैसे बनाना है, औलाद की फिक्र कैसे करनी है, सारे काम बीवी ही करे और बीवी के पास भी टाइम नहीं, उसके पास भी तो मोबाइल है, उसको भी लेकर दिया तू भी ये काम कर हम भी ये काम करें, बच्चे पलते रहेंगे बढ़ते रहेंगे होते रहेंगे ठीक है। लेकिन ये याद रखें ये काम ऐसे नहीं होना, एक दिन मरना है और मरकर अपना भी जवाब देना है, अपनी औलाद का भी जवाब देना पड़ेगा, अपनी बीवी का भी जवाब देना पड़ेगा। खूब समझ लें, ये हमें मुश्किल नजर आ रहा, मुश्किल कोई काम नहीं है। जरा अपने दिल में अपनी मोहब्बत मौला की मोहब्बत पाकर तो देखें, अल्लाह को अपने दिल में लाकर तो देखें, फिर देखें रब ताला कहां से कहां तक इनायत फरमाते, कहां से कहां तक पहुंचा देते हैं। जिस इंसान के दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ जाए तो उसका काम बनना शुरू हो जाता है। इसलिए इन दुनिया के चक्करों से बाहर आए, इन चक्करों सो ये बाज बूढ़े भी हैं उनको भी मैं देखता हूं जो ये चीजें नजर आती है ना, वो भी सुबह सवेरे उठकर अपनी खाल खींचता है, रेजर लाकर खाल खींचकर साफ करने की कोशिश करता है कि मैं भी पप्पू लगूं, मैं सेलेक्ट हो जाऊं। अब बूढ़ा हो गया अब क्या करना है? ना ना, वो समझता है कि मैं अगरचे दुनिया के अंदर आपने देखा होगा अंगूर होता है अंगूर, इस अंगूर को जब खुश करते हैं तो किशमिश बन जाती है, किशमिश बन जाती है। अब अगर कोई आदमी उस किशमिश को अंगूर बनाना चाहे तो बन सकता है, किसी के पास कोई फार्मूला हो, किसी के पास कोई फार्मूला नहीं, किशमिश दोबारा अंगूर नहीं बन सकती। तो ये बूढ़े मियां किशमिश बन गए हैं, ये अंगूर नहीं बन सकते, ये जवानी की तरफ वापस नहीं लौट सकते। एक खाल के ऊपर चलाया, फिर दूसरा चला, फिर तीसरा चला, अब समझा बाहर निकल के मैं तो बहुत ही अच्छा लग रहा हूं। ये जवानों का हाल है कि वो बन संवर कर बाल जरा ऐसे स्टाइल से थोड़ा सा इधर किया, थोड़ा सा ऐसे स्टाइल दिखाया, ये किया वो किया, मैं किसी की नजर में सेलेक्ट हो जाऊं। या नजर वजर में सेलेक्ट होने से कुछ नहीं बनना, किसकी नजर में सेलेक्ट हो जाओ? अल्लाह की नजर में सेलेक्ट हो जाओ। जो रब की नजर में सेलेक्ट हो गया तो उसका काम बन जाएगा। हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त है आरिफ बिल्ला मुजद्दद ज़माना हजरत अकदस हजरत मौलाना शाह की मोहम्मद अख्तर साहब नव्वरल्लाह मरकज़हु के खलीफा मुजाज शायर मारिफत हजरत खालिद इकबाल ताइब साहब दामत बरकातहुम तशरीफ लाते रहते हैं। ये मुझे इससे याद आया दाढ़ी से, कि दाढ़ी के ऊपर उस तरह चलाया जाता है, तो हजरत ने इस पर बड़ी अच्छी
چند اشعار فرمائے ہیں. فرمایا اس سے پہلے کہ روزے پہ ہو حاضری. بہت شوق ہوتا ہے انسان کو مدینے جاؤں اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر حاضری ہو, وہاں جا کر سلام عرض کروں, اس کے دل کی خواہش ہے. فرمایا اس سے پہلے کہ روزے پہ ہو حاضری روزے والے کی صورت بنا لیجئے, روزے والے کی صورت بنا لیجئے, ان کو دکھڑا سنائے مگر بعد میں, ان کو دکھڑا سنائے مگر بعد میں ان سے مکھڑا تو پہلے بنا لیجئے, ان سے مکھڑا تو پہلے بنا لیجئے. ریز مہلک ہے, ریز ریز معلوم ہے ہر ایک کو, ریز جو ریز کینسر والے کو بھی ریز لگتی ہیں, ریز مہلک ہے, ریزر سے بچتے رہیں, ریز مہلک ہے, ریزر سے بچتے رہیں. اب مرض چھوڑیے اور شفا لیجئے, اب مرض چھوڑیے اور شفا لیجئے. خرچ بھی بچ گیا, ریزر چھوڑنے سے خرچ بھی بچ گیا, رب بھی راضی ہوا. دونوں ہاتھوں سے دولت کما لیجئے, دونوں ہاتھوں سے دولت کما لیجئے. حسن کہتے ہیں کس کو, حسین کون ہے, حسن کہتے ہیں کس کو, حسین کون ہے. آئینے سے کبھی فیصلہ لیجئے, آئینے سے کبھی فیصلہ لیجئے. شوق کم عمر بننے کا گر ہے, شوق یہ بوڑھے حضرات کو کم عمر بننے کا کہ کھچائی چھچائی کرو, یا کسی کی سفید داڑھی ہوگی وہ کالے کرنے کے چکر میں کہ کالا کر لوں بالکل جوان لگوں, شوق کم عمر بننے کا گر ہے تو پھر جا کے جنت میں اس کا مزہ لیجئے. جنت میں جڑ دم مڑ دن, حدیث شریف میں ہے کہ بندہ بالکل جوانی کی حالت میں جائے گا اور اس کے چہرے پر داڑھی کا کوئی بال بھی نہیں ہوگا. وہ جو جنتی ہم دنیا میں بننے کی کوشش کر رہے ہیں نا, یہاں نہ بنے, انشاءاللہ مرنے کے بعد اللہ جنت میں عطا فرمائیں گے, وہ مزہ وہاں عطا فرمائیں گے. تو اپنے چہرے پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت سجانی چاہیے. کم از کم ہم یہ تو کر سکتے ہیں نا, اور کام نہیں کر سکتے, صورت تو بنا سکتے ہیں. اور یہ سمجھنا شاید میں اچھا نہیں لگوں گا, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دنیا میں سب سے زیادہ حسین تھا کہ نہیں تھا, سب سے زیادہ خوبصورت تھا کہ نہیں تھا, ہاں سب سے زیادہ پسندیدہ تھا کہ نہیں تھا, ان جیسا چہرہ کوئی نہیں, تو پھر میں اور آپ ان جیسا چہرہ کیوں نہ بنائیں. بعض کہتے ہیں کہ بیوی ناراض ہوگی, بیوی ناراض نہیں ہوگی, دو چار دن کی بات ہے, جب چہرے پر داڑھی آئے گی نا اس کے بعد بیوی سے پوچھو, بشرطے کہ بیوی دین کی طرف تھوڑی سی آ چکی ہو, بالکل ہی دنیا دار ہی نہ ہو, ہاں تو وہ آپ کو بتائے گی کہ آپ کا چہرہ پہلے اچھا نہیں لگتا تھا, اب داڑھی میں آپ زیادہ خوبصورت معلوم ہوتے ہو. اللہ نے حسن داڑھی میں رکھا ہے, داڑھی کے اندر حسن ہے, تو اس داڑھی کو رکھنا چاہیے. ہر ایک ساتھی نیت کرے کہ انشاءاللہ میں ضرور ایک مشت داڑھی رکھوں گا انشاءاللہ. بعض ایسے بھی حضرات ہوتے ہیں کوشش کرتے ہیں لیکن کچھ رکاوٹیں ہیں, رکاوٹیں وہ اگرچہ رکاوٹ نہیں ہوتی, جس کے دل میں مولا آ جائے پھر اس کو کوئی رکاوٹ نہیں. لوگ تو لڑکیوں پر جان دے دیتے ہیں کہ نہیں دیتے, وہ لڑکی نے کہا تھا مجھے یہ پسند نہیں اس لیے میں نے یوں کر لیا, اب خاندان سارا مخالف ہو جائے, یہ پرواہ نہیں کرتا. ایسا ہوتا کہ نہیں ہوتا, محبت میں پاگل ہو گیا, جس کو کہتے ہیں محبت میں پاگل ہو گیا. ہاں ایسی محبت چاہیے محبوب کبریا خاتم الانبیاء جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, جب وہ دل میں آ گئی. ہمارے حضرت والا رام اللہ فرماتے تھے کہ اس کے دل میں محبت تو ہے, چہرے پر جو نور نظر نہیں آ رہا تو محبت کی لوڈ شیٹنگ ہو گئی ہے. کیا پیارا جملہ, محبت کی لوڈ شیٹنگ ہو گئی ہے. اگر یہ برابر یہاں پر اس کو محبت کا نور چہرے کو ملتا رہتا تو چہرہ بھی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہو جاتا. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں جی داڑھی رکھ لیں تو بچہ ڈر جاتا ہے. ایک بھائی صاحب وہ ان کے ہاں مولانا ایک گئے دوست تھے, ان کے پاس جا کر ٹھہرے تو وہ اپنے بچے کو لے آئے, دیکھو جی میرا بچہ ہے. بچے نے ان کو دیکھا تو رونے لگ گئے, کہا مولانا دیکھو یہ میں اسی وجہ سے کہتا ہم داڑھی نہیں رکھتے, اسی وجہ سے نہیں رکھتے کہ بچے داڑھی دیکھ کے روتے ہیں. تو مولانا نے بڑا اچھا جواب دیا, اس نے کہا بچہ داڑھی دیکھ کے نہیں رو رہا, بچے نے ابا آج دیکھا ہے. کیونکہ پہلے وہ ہاتھ پھیرتا تھا کہ ابا کون ہے اما کون ہے, پتہ ہی نہیں چلتا تھا ابا کون ہے اما کون ہے. آج ابا دیکھا تو رونے لگا کہ ابا کے سامنے روئیں گے تو کام بنے گا نا بھائی. تو اس لیے ابا بننا چاہیے. ہمارے حضرت فرماتے تھے شیر اور شیرنی اگر کسی نے دیکھا ہو تو بتاؤ بھائی تم شیر بننا چاہتے ہو یا شیرنی بننا چاہتے ہو. شیر کے چہرے پر داڑھی ہوتی ہے پوری, اگر آپ نے دیکھی ہو پوری داڑھی اس کے چہرے پر ہوگی, شیرنی کا چہرہ بالکل صاف ہوگا. ہماری مرضی ہے تم شیر بنو یا شیرنی بنو بھائی. تو شیر بننا چاہتے, ویسے تو کہتے ہیں میں شیر ہوں, گھر میں جاؤں بس گھر میں داخل ہوتے ہی سب کے 14 طبق روشن ہو جائے, کوئی میرے سامنے بات نہ کر سکے, بس میں جاؤں بیوی بھی دبک کا بیٹھ جائے, بچے بھی دبک کا بیٹھ جائے. یہ کون سی شیر ہے, یہ کون سا شیر بن کر گیا. شیر تو بنے وہ جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. شیر پانی کے اندر مخالف سمت میں تیرتا ہے, وہ تمام جانوروں میں صرف ایک جانور ہے, یہ مخالف سمت میں جاتا ہے. اگر پانی اس طرف سے آ رہا ہے ایسے, یہ ادھر سے چھلانگ لگائے گا ادھر جائے گا, اوپر جا کر باہر نکلے گا. ایسی اللہ نے قوت دی ہے. تو مردوں کو شیر بننا چاہیے, ایسا شیر کہ اس طرف زمانہ چل رہا ہے, یہ زمانے کو نہیں دیکھتا, یہ حضور کی سنت کو دیکھتا ہوا زمانے کو چیرتا ہوا حضور کی سنت تک پہنچ جاتا ہے. اس کا رستہ یہ ہے, ایسا شیر بننا چاہیے.
इसलिए ये रात मैं 12 इसलिए अर्ज कर रहा हूं, एक दिन के लिए हम ना आए रब के दर पर। क्या एक दिन के लिए खाना खाते हैं? क्या एक दिन के लिए अल्लाह की नेमत इस्तेमाल की? क्या एक दिन के लिए रब ताला के जो नेमत है वो इस्तेमाल कर रहे हैं? अल्लाह ताला की नेमत रोज खाते हैं, रोज अल्लाह तबारक व ताला की नेमत इस्तेमाल करते हैं, इसलिए रोज हमने अल्लाह को राजी करना है इंशाअल्लाह। आज तो करना ही करना है, अपने रब से मगफिरत मांग कर जाना है, ताकि आज हम अपनी मगफिरत करवाकर, हम अपने दिलों के जालों को साफ करवाकर, अपने दिलों के जंग को उतार कर, अपने दिल को पाक साफ और सुथरा करके, इस दिल में अपनी अल्लाह की मोहब्बत जमा लें कि रमजानुल मुबारक के शुरू होने से पहले हमारा दिल ऐसा पाक और साफ हो जाए, इधर रमजान शुरू हो, इधर अल्लाह की रहमतों की बरसात हमारे दिलों पर शुरू हो जाए, ऐसा अपने आप को बना लें। इसलिए अल्लाह ताला ने मौका अता फरमाया, और यह मौका बार बार नहीं मिलता। ये मौका गंवाने के लिए भी नहीं है, बात थल्लों पर भी जाने के लिए नहीं है कि हम चाहे चलो इधर उधर जाके बातें करें। बहसो मुबाहिसा भी ना करो, खुदा के लिए बहसो मुबाहिसा ना करो। कुछ नहीं रखा, बहुत पोस्टिंग चल रही है, दमादम पोस्ट चल रही है सोशल मीडिया पर, ये कर लो ये कर लो ये कर लो। सबसे पहला सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन क्या किया, आपके सहाबा इकराम ने क्या किया? बस हमें तो उन्हीं की बात चाहिए, अगर वो बात नहीं है तो आप उलझे नहीं, किसी से उलझे नहीं, अपने काम से काम रखें, इनफिरादी इबादत करो। अगर तन्हाई में जाकर 2 रकात मुसल्ले पर खड़ा होकर पढ़कर खूब रोकर अपने अल्लाह से मांगो, आप जिस वक्त अल्लाह के सामने रोएंगे 2 रकात पढ़कर, उसी वक्त देखिए अल्लाह दिल में सुकून के खजाने अता फरमा देंगे। मेरे हजरत फरमाया करते थे कि हमारे बुजुर्ग हजरत मौलाना शाह अब्दुल गनी फूलपुरी रहमतुल्लाह ने फरमाया हमारे हजरत का नाम लेकर कि जब दुआ करते हुए आंसू निकल आए समझो अल्लाह ने माफ कर दिया है, आंसू निकल आए समझो अल्लाह ने माफ कर दिया। वो अल्लाह तो ऐसे प्यारे हैं, ऐसे प्यारे अल्लाह से हमारा वास्ता है, तो हम उस अल्लाह की तरफ जाएं ना, उस अल्लाह तबारक व तआला को अपनाएं, जनाब ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अपनी जिंदगी में लाएं, आपकी सीरत पढ़ें। ये फेसबुक पर यूट्यूब पर अपना वक्त बर्बाद ना करें, इन चीजों पर जाने की कोई जरूरत नहीं। वो जो वक्त वहां लगाते हैं ना, वो वक्त कुरान की तिलावत के लिए नहीं लगा सकते हम, हुजूर की सीरत पढ़ने के लिए नहीं लगा सकते। घर में आकर अम्मा अब्बा की खिदमत तो कर सकते हैं ना, बाहर तो दोस्तों के साथ बैठकर खूब होटलिंग हो रही है, खूब खाया पिया जा रहा है। घर में मां को नहीं पूछा कभी, घर में वालिद को नहीं पूछा कभी आकर कि इनकी भी कोई जरूरत है। पैसे बाहर हजारों खर्च हो रहे हैं, मां बाप पर खर्च करने के लिए पैसा नहीं है। कभी उनके साथ भी बैठकर तो खाना खा ले, कभी अच्छी चीज लाकर उनको भी खिला दे, कभी मां के पांव भी दबा दे जाकर। मां तो इंतजार में होती कब मेरा बेटा आए, और बेटा है तो उसको परवाह ही नहीं मां बाप की। और इस रात के अंदर जो मां बाप का नाफरमान है उसकी मगफिरत भी नहीं होती, ये याद रखे, मां बाप का नाफरमान उसकी मगफिरत नहीं होगी। मां बिचारी हमेशा तड़पती रहती है, मां का हक अल्लाह ने ज्यादा इसीलिए रखा। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा कि मेरे वालिदैन में से सबसे ज्यादा हक मुझ पर किसका है? आपने फरमाया तेरी मां का। फिर पूछा हमारा तेरी मां का, फिर पूछा हमारा तेरी मां का, 3 मरतबा हमारा तेरी मां का, 4थी मरतबा हमारा तेरे वालिद का। मां का हक इतना ज्यादा है, लेकिन बाप का डंडा होता है, बाप का घोंसा होता है, बाप का मुक्का होता है, बाप का दबदबा होता है, इसलिए डरता है, मां से डरते नहीं है। और मां बिचारी पिसती रहती है सुबह से शाम तक, उसको जाकर कोई पूछता नहीं। कभी मां के आंसू भी साफ कर लेना, उस बिचारी की आंखों में आंसू जो आ रहे हैं क्यों आ रहे हैं, वो बिचारी तकलीफ और परेशानी में क्यों है? अगर हमारी वजह से वो परेशानी और तकलीफ में है तो हमने तो अपनी दुनिया को जहन्नुम बना लिया, सीधी सी बात है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस आदमी ने सुबह की और उसके दोनों वालिदैन जिंदा है या एक है, उन दोनों में से दोनों या दोनों में से एक जिंदा था और वो दोनों उससे राजी थे, फरमाया इसके लिए जन्नत के 2 दरवाजे या 1 दरवाजा खुल जाता है, मां बाप की रजामंदी पर आ रहा है। और अगर दोनों नाराज हैं या एक नाराज है, फरमाया इसके लिए 2 जहन्नुम के दरवाजे या 1 दरवाजा खुल जाता है। ये जहन्नुम का दरवाजा खुल रहा है, ये दोनों हमारी जन्नत और जहन्नुम है, इसलिए समझ लेना चाहिए। अगर आज तक मां बाप की नाफरमानी हुई है, उनकी बात नहीं मानी, तो जाकर उनसे माजरत करके उनके कदम पकड़कर उनको राजी कर लिया जाए, बहुत जल्दी राजी हो जाएगा, कोई देर नहीं लगेगी, जल्दी राजी हो जाएंगे। ये तो मैंने आज की रात के हवाले से अर्ज किया, और भी बहुत सारी बातें, सब बातें एक वक्त में नहीं हो सकती। शराबी की इस रात में मगफिरत नहीं होगी, शराब अगर कोई पीता है तो दुनिया की शराब को छोड़ दे, वो अल्लाह ताला की रात के वक्त में जो आसमानों से शराबे मोहब्बत उतरती है उसको पीना शुरू कर दे, जब उसके दिल में वो शराबे मोहब्बत आ जाएगी, ये दुनिया की शराब उसके सामने कुछ हकीकत ना रखेगी। ये सारी दुनिया शराब ही शराब है, शराब की लत लग जाती है तो फिर छूटती नहीं है, ये दुनिया की लत लग जाती है तो छूटती नहीं है, नहीं छूटती तो हमने अरब के दर को नहीं छोड़ना। नहीं छूटती लत अगर मासियत की, नहीं छूटती लत अगर मासियत की, तू रख दे तू सर अपना चौकट पे रब की, के महबूब है बारगाह है समद में, नदामत के आंसू नदामत की बातें, जरा आओ तो सही रब के दर पर। इसलिए कोशिश करेंगे हम इस रात में अपने अल्लाह को राजी करें, और इसके बाद की जिंदगी को इंशाल्लाह बदलेंगे। जहां हमने नमाजों का एहतमाम करना है वहां कुरान की तिलावत का भी एहतमाम करेंगे इंशाल्लाह। इसके साथ कुछ चंद अहम बातें हैं जो मैं अर्ज करना चाह रहा हूं, जो अमूमन हमारे मुआशरे के अंदर जो है वो गलत फहमी का शिकार है नौजवान। नंबर 1 बात तो यह है
کہ غسل جب فرض ہو جائے تو غسل فرض میں تاخیر نہیں کی جا سکتی. اتنی تاخیر کرنا کہ ایک نماز نکل جائے اس پر سخت وعید ہے. تھوڑی بہت تو تاخیر ہو جاتی ہے لیکن نماز کا پورا وقت ہی نکل گیا اور اس نے غسل ہی نہیں کیا. غسل اس پر فرض ہو چکا ہے لیکن آج کل ہوتا کیا, غسل فرض ہو گیا پتہ ہی نہیں ہے. میں نے وہ عرض کیا نا, کہتا ہے ناپاک ہوں, ناپاک اسی وجہ سے غسل فرض ہو گیا پتہ نہیں ہے. صبح صرف ہاتھ دھوتا ہے اور چہرہ دھوتا ہے اور چہرے کو لیپا پوتی کر کے باہر نکل آتا ہے, سمجھتا ہے کام بن گیا, اور ہفتے ہفتے گزر جاتے ہیں کہ غسل فرض کرتا ہی نہیں ہے انسان. یہ میں ایسے نہیں عرض کر رہا, میرے پاس بہت سارے واقعات اس لیے عرض کر رہا ہوں. یہ خدا کے لیے یہ بات سمجھے, نوجوانوں کو پتا نہیں ہوتا کہ غسل کب فرض ہوتا ہے. یہ جا کر سیکھنا چاہیے, سیکھیں جا کر, سیکھیں گے تو کام بنے گا. ہم نے الحمدللہ کورس شروع کیا ہے, مختلف واٹس ایپ پر بھی کورس شروع کیا ہوا ہے. اس دفعہ دینی تربیت یا اخلاقی کورس بہت سارے ساتھی اس میں شامل ہوں گے, جو نہیں شامل ان کو بھی بتا رہا ہوں میں. ہمارا بیانات کا گروپ بھی ہے اور کورس بھی مختلف کرواتے ہیں, اس کا بھی ہے. رمضان المبارک میں بھی روزانہ کے اعتبار سے مسائل بھیجے جاتے ہیں, روزانہ کے اعتبار سے سحر و افطار کا وقت حیدرآباد کا بھیجا جاتا ہے, اور بھی بہت ساری چیزیں جو دینی معلومات ہمارے پتہ چلے, موٹی موٹی معلومات ہمیں پتہ چلے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو غسل فرض میں تاخیر نہ کریں, غسل فرض ہو جائے تو اس کے بعد غسل فوراً کرنا چاہیے. نمبر ایک بات یہ, میں ذرا اس پر وقت نہیں لگا سکتا. نمبر دو, بہت سارے گھروں میں اب بھی بیت الخلا قبلہ رخ بنے ہوئے ہیں. یہ قبلہ رخ اس طرف ہے, اس طرف بنا ہوا ہے, اور جب انسان قضاء حاجت کے لیے بیٹھتا ہے تو اس کا چہرہ قبلے کی طرف ہوتا ہے. چہرہ نہ ہو تو اس کی پیٹھ ہوتی ہے. قبلے کی طرف قضاء حاجت کرتے ہوئے, بڑا پیشاب چھوٹا پیشاب کرتے ہوئے قبلے کی طرف نہ اپنا چہرہ کر سکتے نہ پیٹھ کر سکتے, دونوں ناجائز ہیں. حدیث شریف میں ممانعت فرمائی گئی. اس لیے گھروں میں بہت سارے کہتے ہیں جی ہم نے کرایہ پر لیا, وہاں ایسی حالت ہے, بھلے کرایہ پر لیا لیکن اس مالک کو کہنا چاہیے کہ بھائی آپ ڈبلیو سی ٹھیک کر کے دو, اس کی ایسی بناؤ کہ یہ مشرق اور مغرب سے ہٹا کر شمال جنوب کی طرف کر دو تاکہ بیت اللہ کی تعظیم باقی رہے. اب جب غسل میں تاخیر ہوتی ہے نا, جتنا زیادہ بندہ ناپاک رہے گا اس پر جنات اور شیاطین کا تسلط رہے گا. یہ یاد رکھیں, جنات اور شیاطین کو یہی چیزیں پسند ہیں, وہ ان کی طرف جاتی ہیں, وہ ان کے پاس جاتی ہیں. جو بندہ پاک رہتا ہے پاک چیز کے پاس پاک ہی آئیں گے, رحمت کے فرشتے آئیں گے. اور ادھر یہ ہوا, اور دوسرا اتنی بڑی غلطی کہ ہم مسلمانوں کے محلوں میں ایسا ہو رہا ہے, تو اتنی بڑی غلطی جب اللہ تعالیٰ کے گھر کی طرف رخ کر کے پیشاب کیا جائے گا, کیسے رب کی رحمت نازل ہوگی. اس سے دوسری چیز یہ ہے, اس سے بچنا چاہیے. تیسرا, مسجد کا ادب بہت کم ہوتا چلا جا رہا ہے. خدا کے لیے سمجھ لیں, خدا کے لیے ہمارے محلوں میں, ہمارے گھروں میں, ہمارے دائیں بائیں مساجد ہیں, لیکن شادیوں میں ہم اتنے بڑے بڑے ڈیک لگاتے ہیں کہ جب تک پوری کالونی پورا علاقہ گونج نہ اٹھے ہمیں چین نہیں آتا. ایک تو وہ لگانا ہی گناہ ہے, وہ تو ہے ہی, وہ سب کو پتا ہے, ایسا نہیں کہ پتا نہیں, وہ لگانا گناہ ہے, لیکن وہ دنیا کے چکر میں سارے کام ہو رہے ہیں, اور اس سے آگے بڑھ کر ہم دوسروں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں. اللہ کے گھر کا تقدس پامال کر رہے ہیں, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اللہ کے گھر کا تقدس جو پامال کرے گا نا, اللہ اس کے گھر کو کبھی آباد نہیں کریں گے. یاد رکھیں, گھر آباد تبھی ہوگا جب رب کا گھر آباد ہو. ہم اگر ایسا کام کر کے اپنے رب کے گھر کو تقدس کو پامال کریں تو کام نہیں بن سکتا. اس کا بڑا خیال رکھنا ہے. مسجد میں آتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچا لہسن پیاز یہ کھا کر نہ آؤ. کیوں؟ اس لیے کہ اس سے منہ میں بدبو پیدا ہوتی ہے, فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے. اور آج کیا ہے, کچا لہسن اور پیاز تو کھا کر کم ہی لوگ آتے ہیں, لیکن منہ میں گٹکا ہے, منہ میں مین پوڑی ہے. اب خود جانتے ہیں, جو آدمی جس کو یہ کھانے کی عادت نہیں ہے نا, وہ اس کے قریب جاتا ہے اس کو انتہائی بدبو آتی ہے, بدبو والی چیز ہے, سب کو پتا ہے. تو اس کے اندر کیا کیا ڈالا جا رہا ہے, اب وہ مین پوڑی, وہ گٹکا, وہ چیز اسی طرح پان, وہ لے کر آتے ہیں مسجد کے اندر اور مسجد میں کھا پی رہے ہیں. مسجد میں ایسی چیز لانا ہی جائز نہیں تھا بھائی, تکلیف پہنچ رہی ہے فرشتوں کو, اللہ کی نورانی مخلوق کو, مسجد کا ادب بھی خراب ہو رہا ہے. اس لیے ذمہ داری ہے, جیب میں بھی رکھ کے نہ ہو باہر ہی پھینک دو, لاؤ نہیں, چاہے وہ نسوار ہو, چاہے وہ مین پوڑی ہو, چاہے وہ گٹکا ہو, ایسی چیزیں مسجد میں لانے کی اجازت نہیں. مسجد اس کام کے لیے نہیں ہے بھائی, مسجد اس کام کے لیے نہیں ہے. اب بڑے بڑے اداروں میں جائیں گے نا, بڑے بڑے دفاتر میں جائیں گے تو منہ صاف کر کے جاتا ہے کہ نہیں, فوجیوں کے یہاں اگر جا کے انٹرویو دینا ہے تو منہ میں ذرا پان کی پی کے لے کر جاؤ, پھر میں دیکھتا ہوں اندر کیسے گھستا ہے. اللہ کا در کو معمولی چیز ہے, رب کا در ہے. یہاں تو آتے ہوئے پہلے یہ کہ آج تو ہماری تو کیفیت ہی نہیں بنتی, ورنہ پہلے لوگ جب اللہ کے گھر کی طرف آتے تھے نا, کپ کپانے لگتے تھے کہ اللہ کے گھر میں حاضری دینے جا رہا ہوں, میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونا جا رہا ہوں, معمولی بات ہے کیا. اس میں خدا کے لیے مسجد کا تقدس. بہت سارے بچے رمضان میں, نوجوان بھی اس میں شامل ہیں, بڑے بھی ہیں, جب رمضان میں چونکہ مسجدوں میں زیادہ دیر بیٹھتے ہیں, اب کیا کرتے ہیں, مسجدوں میں اپنا موبائل کھولا, فیس بک, یوٹیوب, کوئی نہ کوئی فلم چلا لی, کوئی ڈرامہ چلا لیا, کچھ گندی تصویریں آ گئی, ظاہر ہے اس میں تو یہ چیز روک نہیں سکتے ہم, مسجد میں بیٹھ کر یہ کام ہو رہا ہے. مسجد کے اندر اگر ایسی تصویریں کھلیں گی, مسجد کا تقدس پامال ہوگا کہ نہیں ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. رب تعالیٰ کے گھر میں آ کر جو ذکر کرنے کی جگہ ہے, جو اللہ کو یاد کرنے کی جگہ ہے, جو اللہ کو منانے کی جگہ ہے, جہاں رب کو ہم نے راضی کرنا ہے, وہاں کر ہم ایسا کام کریں, یہ زیب دیتا ہے. خدا کے لیے یہ بات سمجھیں,
मस्जिदों में आकर अपने मोबाइल क्यों ना खोले। आपने कोई काम करना, कुछ करना, मस्जिद से बाहर चले जाएं। मस्जिद में अगर आकर बैठे हैं रमजानों में, तो फिर आकर कुरान करीम की तिलावत में लग जाओ, तस्बीहात में लग जाओ, दीन की बात में लग जाओ, लेकिन इन चक्करों में ना रहे। इससे बड़ा नुकसान होता है, इससे बड़ा हमें एहसास नहीं हो रहा लेकिन हमारा नुकसान हो रहा होता है। ये जो चीजें हैं, इसकी वजह से हमारी रोजी पर, हमारे घर पर, हमारे माहौल पर, हमारे मियां बीवी के ताल्लुक पर, घर वालों पर असर पड़ता है इसका बहुत ज्यादा। ये मामूली बात है नहीं। आज जो झगड़े होते हैं ना मियां बीवी के, अगर दोनों थोड़ी देर के लिए समझ लें, थोड़ी सी अकल इस्तेमाल कर लें, तो उनकी जिंदगियां बच जाए, जिंदगियां बच जाए। अक्सर ऐसे कामों की वजह से शयातीन और जिन्नात का असर होता है, जिसकी वजह से उनकी नजरों में होने की वजह से इनके आपस में झगड़े होते हैं। ये उस वक्त कुलाउज़ बिल फलक कुलाउज़ बिन नास पढ़कर अपने ऊपर दम करके देखो, तीन तीन मरतबा पढ़कर आपका वो गुस्सा देखो मिनटों में काफूर हो जाएगा और आपकी जिंदगी बन जाएगी। मैं क्या कर रहा था, ये चीजें हम ऐसे कर रहे हैं ना, ऐसी चीज हमारे साथ लग रही है, इसका एहतमाम करना चाहिए। खड़े होकर पेशाब करना ये आम आदत बन गई, जिसको देखो नाली पर खड़े हैं, नाली बच्चे भी खड़े हैं नाली पर, बड़े भी खड़े होकर पेशाब कर रहे हैं। वो खड़े होकर पेशाब करेगा कैसे पाक रहेगा, उसके कतरात उसके पेंट पर भी लगेंगे, उसके कपड़ों पर भी लगेंगे, कैसे पाक रहेगा वो? जब पाक नहीं रहेगा कैसे नमाज पढ़ने के लिए आएगा? इसलिए जो नमाज पढ़ने का आदी होता है वो इन चीजों से बचता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं जो नहीं बचते, इस रात में आते, कोशिश करें वो भी कि ये पेशाब करने पर वईद बड़ी सख्त है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा कब्र के पास से गुजरे, आपने फरमाया इन दो कब्रों में अजाब हो रहा है। अर्ज किया किन बातों की वजह से? फरमाया कोई बड़ी बातें नहीं है जिनसे बचना मुश्किल हो आसान है। फरमाया एक वो बंदा है जो पेशाब से नहीं बचता था, पेशाब से नहीं बचता, पेशाब के छींटे लग गए, और वो भी अपने नहीं बकरियों के पेशाब के छींटे लग गए, बकरियां चराया करता था, उसकी वजह से इसको अजाब हो रहा है। और दूसरा ये चुगली किया करता था, चुगली करने की वजह से अल्लाह ताला इसको सजा दे रहे हैं कब्र के अंदर। अब आप समझ लें इससे खूब कि जिन चीजों पर ऐसी ऐसी वही दें जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाकर चले गए, आगे क्या चाहिए। और चौथी और पांचवीं अहम बात, बेटियों की अहमियत समझे। आज घर घर में यह फसाद हो रहा है और अब तो सोशल मीडिया पर भी चल पड़ा है, बेटियों को कोई उसको पकड़कर वैसे ही गोलियां मारकर मार रहा है, छोटी बच्चियों को कोई वैसे ही गर्दन दबा के मार रहा है कोई, तो ये तो वो वाकया था। इसके अलावा ना जाने रोजाना कितने केस हैं, एडी वाले जिन बच्चों को उठाकर ले जाते हैं, बच्ची पैदा हुई उठाकर बाहर कूड़ादान पर फेंक दी कि जाओ जी। ये देखें ये मुसलमान मुआशरा नहीं है, मुसलमान मुआशरे का यह तरीकाकार नहीं है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर औरत की अहमियत और फजीलत बताई, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी की अहमियत और फजीलत बताई है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस बंदे ने दो बच्चियों की शादी कर दी, दो बच्चियां बड़ी हो गई, तीन बच्चियां बड़ी हो गई, उसकी शादी कर दी और वो अपने घर चली गई, उसकी तरबियत भी की, फरमाया कल कयामत वाले दिन मैं और वो दोनों इस दो उंगलियों की तरह होंगे जन्नत के अंदर। और क्या चाहिए? और फरमाया कि जिसने अपनी तीन बहनों की या जिसने तीन बेटियों की या दो बेटियों की या दो बहनों की, और एक रिवायत में एक बेटी या एक बहन का भी जिक्र है, अगर किसी ने उनकी तरबियत की और उनको उनके घर कर दिया, फरमाया उन बहनों की वजह से अल्लाह इस भाई को जन्नत में दाखिल फरमा देंगे, इस बेटियों की वजह से अल्लाह इसके बाप को जन्नत में दाखिल फरमा देंगे। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादा नहीं बने, नाना बने, ये याद रखो। और नाना कैसे बनता है ये भी पता है, बेटियों से, आपकी नस्ल बेटियों से चली है और आप बेटियों से ऐसी मोहब्बत फरमाया करते थे। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर से वापस आते, सबसे पहले आप हजरत फातिमा के पास जाते हैं। हजरत फातिमा के पास जाकर आप वो जब जाते वो खड़ी हो जाती फौरन और खड़ी होकर आपका इस्तकबाल करती, आप जाकर उनके माथे पर बोसा दिया करते थे। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ फरमाते, हजरत फातिमा घर पर आती आपसे मिलने के लिए, आप भी इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते और अपनी बेटी का इस्तकबाल किया करते थे। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। तो इसलिए बेटियों की अहमियत, बेटियां ये तो आज हमारे घर में है, कल इन्होंने किसी दूसरे घर में होना है, तो इनके साथ ऐसा मामला करना यह अपने आप को खुद दोजख की दावत देना, याद रखें। ये आज अगर कर लिया इसने वो समझे कि काम बन गया, काम नहीं बना, इसकी अब दुनिया भी बर्बाद होगी, आखिरत भी बर्बाद होगी, इसका एक नतीजा यही निकलेगा और कुछ नहीं निकल सकता। इसे चाहे बेटा हो या बेटी हो, खासूसन बेटियों का अर्ज कर रहा हूं क्योंकि उनके साथ बहुत ही बोल दिया जाता है ये मनहूस है, नऊजु बिल्ला, माएं बोल देती हैं मनहूस है, तेरी नहूसत की वजह से ये हो रहा है, कहते रिश्ता नहीं हो रहा। नहूस मनहूस कोई इंसान नहीं है, बेटी मनहूस नहीं है, मनहूस वो गुनाह है, मनहूस वो फिल्म है, मनहूस वो ड्रामा है, मनहूस वो टीवी है, मनहूस वो मोबाइल है जिसके अंदर ये गंदगियां भरी हुई हैं, उसको तो नहीं निकाला घर से, और बेटी के पीछे पड़ गया कि तू मनहूस है ना उज़ु बिल्ला। वो क्यों मनहूस है? अगर वो मनहूस है तो ये क्यों नहीं मनहूस? खास एक ही बेटी क्यों मनहूस हो गई, फला क्यों मनहूस हो गया, खुद क्यों नहीं मनहूस हुआ? नहूसत किसी चीज में नहीं, याद रखे नहूसत गुना में है और वो गुना जिंदगी से जब तक निकलेगा नहीं काम नहीं बने। दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता। किताबें तकसीम कर दें साथी,
एक बात और अर्ज करनी थी, रोजाना सोने से पहले यह दुआ कर लें, ये सोने से पहले अल्लाह तबारक व तआला से मांग कर सोया करें। और कोई काम होता है? नहीं होता, लेकिन ये काम करें कि रोजाना जब सोने लगे तो अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज करें, या अल्लाह मैं आपके दीन पर चलना चाहता हूं, या अल्लाह मैं आपके दीन पर चलना चाहता हूं, लिहाजा मुझे अपना बना लीजिए और मुझे अपना कुर्ब अता फरमा दीजिए। भाई ये काम करना है, अगर और काम नहीं हो रहे ये काम करना शुरू कर दें। हमने मांगना शुरू कर दिया, अल्लाह ताला ने देना शुरू कर देना इंशाअल्लाह। हम मांगते नहीं हैं, मांगने वाले बन जाए, जो जितना ज्यादा मांगेगा अल्लाह तबारक व तआला उसको उतना ही अता फरमाएंगे। बाहर पोस्टर पर और मुख्तलिफ जगहों पर लिखा होता है, वो उस नंबर पर अगर कोई ग्रुप में शामिल होना चाहे व्हाट्सएप ग्रुप में तो उस पर राबता कर सकता है, वो मैं खुद ही देखता हूं। और इसी तरह तरबियती कोर्स में कोई शामिल होना चाहे वो भी शामिल हो सकता है। खवातीन के लिए हमने अलग तरतीब रखी हुई है, उनमें सिर्फ खवातीन शामिल है। कोई अपने घर की खवातीन को अगर दीन पर लाना चाहता है तो वो उनका नंबर उस खास ग्रुप के अंदर जिसमें सिर्फ खवातीन है और उनकी रहनुमाई खवातीन ही करती हैं, वो उसमें शामिल हो सकते हैं ताकि उनकी भी रहनुमाई हो और उनको भी पाकी नापाकी के जो अहम मसाइल हैं वो उनको भी पता चलते रहे। तिलावत तस्बीहात की तरफ देते हैं, ऐसा कोई मौका है तो वहां सदकात की तरफ भी तरगीब होनी चाहिए, कुछ ना कुछ अल्लाह के रास्ते में सदका भी करना चाहिए। जैसे नवाफिल की फजीलत बढ़ जाती है, सदके की भी फजीलत बढ़ जाती है। रमजान मुबारक आएगा तो रमजान में कोशिश करें रोजाना कुछ ना कुछ निकालें, और रोजाना नहीं निकाल सकते तो कम से कम आखिरी अशरे में ताक रातों में लैलतुल कदर की कोई रात हुई तो सुभान अल्लाह, तो हर ताक रात में कुछ ना कुछ अल्लाह के रास्ते में सदका कर दिया जाए। और जो हर ताक रात में सदका करेगा यकीनन उसका सदका लैलतुल कदर में हो जाएगा। लैलतुल कदर में हो गया तो वारे न्यारे हो गए, वहां तो 1000 महीने से भी बेहतर काम मिलेगा। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور أنفسنا اللهم ارحمنا بترك المعاصي ولا تشقنا بمعصيتك يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا مالك الملك يا أحكم الحاكمين हम सब के तमाम गुनाहों को मुआफ फरमा दीजिए। या इलाहा अलामीन या अरहमर राहिमीन, हमारी हमारे वालिदैन की, बीवी बच्चों की, बहन भाइयों की, दोस्तों अहबाब की, तमाम रिश्तेदारों की, अहले पाकिस्तान की, पूरी उम्मत मुस्लिमा की मगफरत फरमा दीजिए। या अल्लाह ये भगोड़े बंदे आपके दर पर हाजिर है, या इलाहा अलामीन या अरहमर राहिमीन, ऐ मां से बढ़कर प्यार करने वाले मौला ये बंदे आपके दर पर हाजिर है, अगरचे नाला एक सही, या अल्लाह हमारा आपके सिवा कोई नहीं है। मौला करीम में इलाहा अलमीन, हमारी उम्रों का एक बड़ा हिस्सा गुजर गया, कोई 30 साल का, कोई 40 साल का, कोई 50 साल का, हमारा एक एक बाल गुनाहों में जकड़ा हुआ है मौला। या ज़ल जलाली वल इकराम या अरहमर राहिमीन, ऐ छोटे छोटे बच्चों को रोजी पहुंचाने वाले अल्लाह, ऐ बेकरारों को करार अता करने वाले अल्लाह, ऐ मांगने वालों को देने वाले अल्लाह, ऐ जरूरतमंदों की जरूरत को पूरा करने वाले अल्लाह, ऐ जमीन व आसमान के मालिक अल्लाह, ऐ अपने बंदों के गुनाहों पर सत्तारी का पर्दा डालने वाले अल्लाह, ऐ मां से बढ़कर अपने बंदों से प्यार करने वाले अल्लाह, ये आपके बंदे आपके दर पर हाजिर है। ये अल्लाह हम जहन्नुम का अज़ाब नहीं सह सकते, कब्र की औलाकियों को बर्दाश्त नहीं कर सकते। मौला करीम इलाना अलमीन, हम तो दुनिया की आग बर्दाश्त नहीं कर सकते। या ज़ल जलाली वल इकराम, हम ही कसूरवार है या अल्लाह, हम इकरारी मुजरिम है आपके दरबार में। आपकी तो करम नवाजियों की कोई इंतहा नहीं है, आपने तो ऐसी ऐसी नेमतों से नवाजा हमें, हम नालायक ठहरे कि हम आपकी एक एक नेमत को भी आपकी नाफरमानी में इस्तेमाल करते रहे। या ज़ल जलाली वल इकराम, हमारा आपके सिवा कोई नहीं। या अल्लाह, पहले कोरोना की वबा आई, हमारा मरकज बंद हो गया, हमारी मस्जिद हराम बंद हो गई, मस्जिद नबी बंद हो गई। उसके बाद अब फिर गोश्त की बीमारी शुरू,
नई से नए मसाइल, नई से नई बीमारियां, नई से नई वबाएं हमारे गुनाहों का नतीजे या अल्लाह यार मराहिमी हमारे हाथों की तरफ न देखी। हमने तो छोटे छोटे बच्चों से सीखा है वो अपनी मां का दामन पकड़ लेता है, वो अपनी मां की दामन को नहीं छोड़ता, वो अपनी मां से मांगता रहता है रब हम आपके दर के सवाली है, हम भिखारी है या अल्लाह या अज़ल जलाली वल इकराम, जान बूझ कर भूल कर हमारे इलम में नहीं है या अल्लाह हमने जो जो गुनाह किए या अल्लाह हमारे मोबाइलों में गुनाह है, हमारी जिंदगियों में गुनाह है, जो जो है हम सबसे सच्ची तौबा करते या अल्लाह हमारी तौबा को कबूल मकबूल फरमा लीजिए या रहमान या रहीम हमारे आलों पर रहम फरमा दीजिए, या करीम हमारे आलों पर करम फरमा दीजिए, या गफ्फार हम सब की बख्शिश फरमा दीजिए या अल्लाह हमारी हमारे वालिदैन की बीवी बच्चों की बहन भाइयों की दोस्तों अहबाब की तमाम रिश्तेदारों की अहले पाकिस्तान की पूरी उम्मत मुस्लिमा की मगफिरत फरमा दे या अल्लाह आपका खजाना तो इतना बड़ा है, इतना बड़ा है अगर उससे सबकी मगफिरत भी कर दे आपके खजाने में एक बाल बराबर भी कमी आने वाली नहीं है, ऐसे खजाने के मालिक अल्लाह, ए सखियों के भी मालिक अल्लाह और अपने महबूब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके या अल्लाह उनकी खुशी के लिए या अल्लाह उनकी खुशी के लिए उनकी उम्मत पर और हम सब पर रहम का मामला फरमा दीजिए। मौलाए करीम आसमान से अपनी रहमत की बारिश बरसाकर हमारे सब गुनाहों को धो दीजिए, हमारे दिलों की गंदगी और गिलाजतों को निकालकर दिलों में अपने नूर की और अपनी मोहब्बत की ठंडक अता फरमा दे। मौलाए करीम इलाहा आलमीन हम आपका बनना चाह रहे बन नहीं पा रहे, नफ्सो शैतान मुआशरा रुकावट बन रहा है या अल्लाह, ये मोबाइल की मुसीबत, ये सोशल मीडिया की मुसीबत आज आड़े आ रही है या अल्लाह, इन तमाम गंदगियों को छोड़ना आसान फरमा दे मौला, आसान फरमा दे, बस आप हमें अपने साथ चिपका लीजिए मौला, बस चिपका लीजिए हमें अपने साथ, जिस तरह एक मां अपने बच्चे को जब कोई दुश्मन उसके पीछे पड़ जाता है अपने सीने से लगा लेती है, अपना दुपट्टा उस पर डाल देती है, आज नफ्स और शैतान हमारे पीछे पड़े हुए, ये अल्लाह हमें अपनी जात के साथ चिमटा लीजिए मौला, हमने किसी को महरूम ना फरमा, किसी को महरूम ना फरमा, ए इलाहा आलमीन हमारी दुआओं को जाया ना कीजिएगा, हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा लीजिए या इलाहा आलमीन या रहमान रहीम या ज़ुल जलाली वल इकराम या अल्लाह या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या हलीम या करीम या वासी अल मग़फिरह या हलीम या करीम या वासी अल मग़फिरह, ये तेरे दर पर या अल्लाह आपके दर पर या आपके बंदे हाथ उठाए हुए सर झुकाए हुए दिलों के अंदर नदामत है आंखों में आंसू है मौला आपके दर पर आए हैं, हमें पूरी उम्मीद है या अल्लाह आपके दर पर या अल्लाह आप हम सब के तमाम गुनाहों को मुआफ फरमा कर हम सबको अपने प्यारों में शामिल फरमा लीजिए, किसी के जिम्मे कोई गुनाह बाकी ना छोड़िए, आइंदा जिंदगी अपनी फरमा बरदारी के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमा, पांचों वक्त अपने दर पर बा जमात नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा, रोजाना कुरान की तिलावत की तौफीक अता फरमा, अपने वालिदैन का हम सबको फरमा बरदार बना, हमारे वालिदैन की हर बीमारी दुख दर्द तकलीफ दूर फरमा, मौला करीम इलाहा आलमीन ऐ रहमान रहीम हमें अपने वालिदैन की आंखों की ठंडक बना या अल्लाह या ज़ल जलाली वल इकराम, हम में से जो बीमार हैं घरों में जो बीमार है दोस्तों अहबाब में जो बीमार हैं जिन्होंने बीमारों के लिए दुआ के लिए कहा या कहना चाहते थे नहीं कह सके या उम्मीद रखते हैं या पैगाम पहुंचा ना पहुंच सका सबको शिफाए कामिला आजिला मुस्तमिर अता फरमा। कारी असलम साहब काफी बीमार है उन्होंने दुआ के लिए कहा है, मुफ्ती इमरान साहब हैं हमारे एक बहुत ही दोस्त हैं वो उनके घर वाले उन्होंने दुआ के लिए कहा है, सरदार शेख साहब हैं उनकी बेटी इंतहाई तबीयत उसकी नासाज है उन्होंने दुआ के लिए कहा है, मेरी वालदा साहबा अलील है उनके लिए दुआ करें और अदनान भाई की वालदा अलील है उनके लिए दुआ करें और अब्दुल रशीद भाई उनको कैंसर हो गया उन्होंने भी दुआ के लिए कहा है और भी मुख्तलिफ मर्दों और औरतों ने अपने बीमारी की दुआ के लिए कहा है या अभी जिनके दिल में आया कि हम कह देते हमारे लिए भी दुआ हो जाती या अल्लाह इन सब के लिए जिनके दिल में जिस जिस का नाम आ रहा है या अल्लाह सबको पहले से बढ़कर मुकम्मल सेहत अदा फरमा दीजिए, मौला करीम इलाल आलमीन सबको कुव्वत अता फरमा दीजिए, रमजान मुबारक से पहले पहले सबको सेहत अता फरमाकर कुव्वत अता फरमाकर खड़ा फरमा दीजिए कि सब के सब रमजान मुबारक की भरपूर
فائدہ اٹھا سکیں. مولا کریم الہ العالمین جتنے ہمارے عائز و اقربا قریبی رشتہ دار گھروں میں سے جو بھی جا چکے سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. حاجی عبد الرشید صاحب, حاجی نواب صاحب, حاجی عبد الرزاق صاحب اور میرے والد محترم, میرے دادا دادی, نانا نانی, میرے ماموں فوت ہو گئے اور غلام رسول صاحب فوت ہو گئے, سہیل بھائی کی دادی فوت ہو گئی ہیں, ان کے ماموں اور ممانی فوت ہو گئے ہیں, اسی طرح رشید بھائی کا انتقال ہو گیا تھا, عبد المجید بھائی کا انتقال ہو گیا, رفاقت مستری کا انتقال ہو گیا, عارف چوہان صاحب کا انتقال ہو گیا, اشتیاق بھائی کا انتقال ہو گیا اور بھی اس طرح کے جن جن لوگوں نے اپنے جتنے بھی عزیز و اقربا دنیا سے جا چکے ان کے لیے دعاؤں کے لیے کہا, یا بھی جتنا بھی مجمع یہاں موجود ہے ان میں کسی کے دل میں اپنے مرحوم کے لیے آ رہا ہے, یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما دیجئے, ان سب کی قبروں کو نور سے منور فرما دیجئے, یا اللہ ان سب کے لیے ہمیں بار بار دعائے مغفرت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے, مولا کریم ان کی آخرت کی منازل آسان فرما دیجئے, اے الہ العالمین, اے ارحم الراحمین, جاز الجلال والاکرام, یا اللہ ہم سب کو مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے, اے الہ العالمین, اے ارحم الراحمین, جاز الجلال والاکرام, یا اللہ جو روزگار کے اعتبار سے پریشان ہے یا اللہ ان کو حلال برکت والا وسیع روزگار عطا فرما دیجئے. کتنے ساتھی آتے رہتے ہیں, والدین آتے رہتے ہیں کہ بیٹوں کے لیے کہتے ہیں کہ بیٹوں کی نوکری نہیں لگی, بعض ساتھی ایسے ان کا پیسہ کہیں پھنسا ہوا ہے, ان کا کام نہیں بن رہا, کچھ اور ساتھی آتے ہیں, یا اللہ جنہوں نے بھی دعا کے لیے کہا اپنی روزی کے بارے میں, یا جتنے ہم موجود ہیں اور دل میں تمنا رکھتے ہیں ہمارے لیے بھی دعا ہو, یا اللہ سب کو حلال برکت والا روزگار عطا فرما دیجیے, جس کی جو روزی ہے یا اللہ اس میں خوب برکت عطا فرما دیجیے, ہمارے ماہانہ سالانہ یومیہ خرچے بآسانی پورے فرما دیجیے, اے الہ العالمین, اے ارحم الراحمین, یا ذل جلال والاکرام, یا اللہ, یا مالک الملک, یا احکم الحاکمین, جتنے ساتھی ہم میں سے کوئی بھی اگر مقروض ہے یا اللہ, یا جس نے اپنے قرض کی ادائیگی کے لیے کہا ہے یا اللہ, سب کو قرضوں سے رہائی نصیب فرما دیجیے, غیب سے انتظام کروا دے, بعض ساتھی ایسے ہیں بےچارے بڑے بڑے قرضوں میں پھنسے ہوئے ہیں, بڑی دعاؤں کے لیے کہتے ہیں, یا اللہ اس بڑی رات میں مولا کریم ان کے قرضوں کا غیب سے بندوبست فرما دیجیے, مولا کریم بعض بچیاں گھروں میں بیٹھی ہیں ان کے رشتے نہیں ہو رہے, اور بعض لڑکے بھی گھروں میں ہیں ان کے رشتے بھی نہیں ہو رہے, پریشان ہیں ہر ایک طرف, یا اللہ سب کے جو رشتے کے قابل ہو چکے لڑکے لڑکیاں, یا اللہ سب کو ان کی عمر کے برابر کے یا اللہ دیندار رشتے نصیب فرما دیجئے, یا اللہ جن کے شادیاں ہو چکی ہیں گھروں میں لڑائیاں ہیں بیوی اور شوہر کے درمیان, یا اللہ محبتیں پیدا فرما دیجئے, اتفاق اتحاد پیدا فرما دیجئے, ایک دوسرے کا ان دونوں کو غمخوار بنا دیجئے, مولا کریم الہ العالمین, اے رب العالمین ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے, ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے, یا اللہ ہماری اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما دے, مولا کریم الہ العالمین دین کے یا اللہ ہر حکم پر عمل کرنے والا بنا دیجئے, جو جو حکم ہم سے ٹوٹ رہا ہے یا اللہ اس کے اوپر بھی عمل کرنے والا بنا دے, یا اللہ مرتے دم تک اسی طرح دین سے جوڑے رکھیے, اے الہ العالمین ہم میں سے کسی کو دور نہ فرمائیے, اپنے سے دور نہ فرمائیے, یا اللہ ہم سب کو اپنا قرب خاص عطا فرما دیجئے, ایکسیڈنٹ سے ہم سب کی حفاظت فرما, اچانک موت سے ہم سب کی حفاظت فرما, جسم کا کوئی عضو ضائع ہو جانے سے ہم سب کی حفاظت فرما, ہسپتالوں سے, تھانوں سے, عدالتوں سے, کچہریوں سے, آپ سب کی حفاظت فرما, مولا کریم مرنے سے پہلے پہلے سچی توبہ کی ضرور توفیق عطا فرما دے, یا الہ العالمین, یا ارحم الراحمین, یا ذل جلال والاکرام, یا اللہ, یا مالک الملک, یا احکم الحاکمین, جتنی دعائیں آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے سب ہم سب کے حق میں قبول فرما, جن جن چیزوں سے پناہ مانگی ان سب سے ہم سب کو پناہ عطا فرما, مولا کریم کسی کو محروم نہ فرما, کسی کو محروم نہ فرما, یا ذل جلال والاکرام, یا اللہ جتنی دعائیں آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں سب ہم سب کے حق میں قبول فرما, جن جن چیزوں سے پناہ مانگی ان سب سے ہم سب کو پناہ عطا فرما, یا اللہ ہر خیر ہر مسلمان مرد ہر مسلمان عورت کو عطا فرما, ہر شر سے ہر مسلمان مرد ہر مسلمان عورت کی حفاظت فرما, یا الہ العالمین, یا ارحم الراحمین, یا ذل جلال والاکرام, یا اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, اللہم انا نسألک العفو والعافية والمعافاة فی الدنیا والآخرہ, اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واسرنا ولا تسر علينا وارضنا وارض عنا, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم, صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين, امين يا رب العالمين.